मैं अपने गिलास में एप्पल डाल देता हूँ। मैं अपने गिलास में कॉकरोच डाल देता हूँ। मैं अपने गिलास में तरबूज डाल देता हूँ। मैं अपने गिलास में कीड़ा डाल देता हूँ। मैं अपने गिलास में पड़े सामान का जूस बना देता हूँ। मैं भी जूस बना देता हूँ। मैं अपने जूस को पी लेता हूँ। मजा आ गया। मैं भी अपने जूस को पी लेता हूँ। अरे बाप रे, इसमें तो बहुत ही बदबू है। दोस्तों, अभी आपका फोन कितना चार्जिंग है, कमेंट में बताओ।